ये है डायनासोरस पक्षी जो इंसानों को देखते ही अपने पंख तोड़ देता है और मगरमच्छों का शिकार करता है। दरअसल इसका डायनासोरस पक्षी नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इसकी चोंच 2.5 मीटर चौड़ी और लगभग 1 फुट लंबी है और इसका साइज लगभग 3 से 4 फीट के आसपास है, जो अपने पंखों को लगभग 8 फीट से भी ज्यादा फैला सकता है। ये इंसानों को देखकर अपने पंख इसलिए तोड़ता है क्योंकि यह इंसानों को अपने लिए खतरा मानता है। और इस पक्षी को मूर्ख पक्षी भी कहा जाता है क्योंकि अगर इनके सामने कुछ खाने के लिए रख दिया जाए तो ये घंटे तक सोचते रहेंगे कि इसको खाना है या नहीं। और ये मगरमच्छ के बच्चों को बड़े चाव के साथ खाते हैं। और ये पक्षी किसी बंदूक के आवाज जैसी आवाज करता है। इस पक्षी की कलाकारी के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है।